إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ الحمد لله رب السماوات والأرض كلي جو خالق الكائنات ہے اور درود السلام نازل ہو اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں بشیر و نذیر بنا کر بھیجا گیا محترم حضرات اللہ تعالی اس کائنات کا خالق و مالک ہے اور اس دنیا میں اللہ تعالی نے اپنی مرضی کے مطابق مخلوقات کو پیدا کیا ہے اور ان میں سے اللہ تعالی نے اپنی حکمت اور اپنے علم کے مطابق جس کو جو درجہ اور مقام دینا چاہا ہے وہ عطا کیا ہے. ارشاد فرماتا ہے اللہ تعالی کہ ربک یخلق ما یشاء ویختار، تیرا رب جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے منتخب کر دیتا ہے. اللہ نے ساری دنیا بنائی ہے لیکن دنیا میں احب البلاد الی اللہ مساجدھا، دنیا میں سب سے پیاری جگہیں اور سب سے پیارے مقامات اللہ کے گھر مسجدیں ہیں. جو درجہ مسجد کا ہے وہ درجہ بازار کا اور مارکیٹ کا نہیں ہے، وہ درجہ گھر کا نہیں ہے. اور ایسے مسجدوں میں ساری مسجدوں کا درجہ یکساں نہیں ہے. مسجد حرام کا درجہ سب سے بڑا ہے، اس کے بعد مسجد نبوی کا درجہ ہے، اس کے بعد جو ہے مسجد اقصی کا درجہ ہے. تو یہ اللہ تعالی نے درجات بنائے ہیں مقامات میں بھی، اور مکہ کو اللہ تعالی نے حرم بنایا، ایسے مدینے کا بھی حرم ہے. یہ اللہ تعالی کے اختیار اور انتخاب کی چیز ہے. ایسی اللہ تعالی نے اشارہ فرمایا کہ تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض، رسول اللہ کے منتخب بندے ہوتے ہیں، تمام بندوں میں سب سے زیادہ چنے ہوئے رسول اور انبیاء ہوتے ہیں، لیکن ان میں بھی اللہ تعالی نے درجہ بندی کر رکھی ہے. تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض، یہ رسول ہیں جن میں سے ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت دی. ایسے ہی اللہ تعالیٰ کے سارے دن اللہ تعالیٰ کے پیدا کیے ہوئے ہیں، ایام اور مہینے سب اللہ تعالیٰ کے پیدا کیے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ منہا 4 حرم ذلک الدین القیم فلا تظلموا فیہن انفسکم. فرمایا کہ مہینوں کی گنتی اللہ کے نزدیک 12 ہے، یوم خلق السماوات والارض،
उसी दिन से जब से अल्लाह ताला ने आसमानों और जमीन को पैदा फरमाया, उसी वक्त से अल्लाह के यहाँ महीनों की गिनती 12 है। 12 महीने अल्लाह ने मुकर्रर फरमाए और जिनमें से 4 महीने हुरमतों वाले, फरमाया कि यही सीधा दीन है और इनमें खास तौर से अपने आप पे जुल्म ना करो, कभी भी जुल्म नहीं करना है, लेकिन हुरमतों वाले महीने का एहतराम ज्यादा लाजिम है कि आदमी इसमें जो है उसकी हुरमत का पास और लिहाज रखे। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि अस्सना को इतना अशर शहरन मिनहा अरबातुल हुरम सलासतुन मुतवालियातुन ذوالقعدة والذلحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان۔ فرمایا کہ مہینے 12 ہیں جن میں سے 4 حرمتوں والے مہینے ہیں اور ان میں سے 3 مسلسل پے در پے ہیں، ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم، اور رجب ہے جو جمادی آخر اور شعبان کے بیچ میں آتا ہے۔ یہ مہینے اللہ تعالیٰ کے یہاں 4 حرمت والے ہیں اور اس مہینے کا احترام جاہلیت میں بھی ہوتا تھا، لیکن چونکہ جاہلیت کا مطلب بدنظمی اور انارکی ہے، وہ منمانی زندگی گزارنے کے قائل تھے اور ان کے پیر پگاڑے ان کو جو ہدایات دیتے تھے یا ان کے لیڈران جو ہدایت اپنے پیر پگاڑوں سے لینا چاہتے تھے لے لیا کرتے تھے، تو مہینوں میں وہ عدل بدل کر دیا کرتے تھے، حرمت والے مہینے کو آگے بڑھا دیا، اس میں جنگ کر لی، خاص طور سے محرم کے مہینے میں ایسا کیا کرتے تھے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب مہینوں کو اپنی جگہ پہ ٹھیک بیٹھا کے بتا دیا کہ یہ مہینے ایسے ایسے ہیں، اور آج جو ہے وہ ایام اپنی اصل حالت پہ لوٹ آئے ہیں جس پہ اللہ نے پیدا کیا ہے، اور اب اس میں کوئی تبدیلی جو ہے وہ جائز نہیں ہے، بلکہ کفر کے مطابق یہ کفر ہے کہ آدمی جو ہے اللہ کے بنائے ہوئے مہینوں میں تبدیلیاں کرے، اس کو الٹ پلٹ کر دے۔ انما النسیء زیادۃ فی الکفر کہہ کے اللہ تعالیٰ نے یہ صاف اور واضح احکام دے دیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حکم دیا کہ ان کی حرمت کا پاس و لحاظ رکھا جائے، اور اس میں خاص طور سے ذوالحجہ کے بارے میں بہت سی فضیلتیں آئی ہیں جو آپ نے پچھلے خطبوں میں سنی ہوں گی۔ ایسے ہی ماہ محرم بھی حرمت والا مہینہ ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم، مسلم کی روایت ہے کہ سب سے افضل روزے رمضان کے بعد ماہ اللہ کے مہینے محرم کا روزہ ہے، محرم کے روزے ہیں، تو گویا محرم میں روزہ رکھنا ایک افضل کام ہے، اور پورے محرم کی بات ہے کہ ایک عام فضیلت ہے آدمی جب چاہے روزہ رکھے، لیکن اس میں کچھ خاص دن بھی مقرر ہیں جن میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روزہ رکھنا یا روزہ رکھنے کا حکم ثابت ہے۔ 10ویں محرم کی جو تاریخ ہے وہ زمانے جاہلیت ہی سے محترم سمجھی جاتی، مکہ والے بھی 10ویں تاریخ کا احترام کرتے تھے، بلکہ بعض روایات کے مطابق خانہ کعبہ کا غلاف بھی اسی دن بدلا جاتا تھا، اور لوگ روزہ بھی رکھتے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی روزہ رکھتے تھے۔ پھر جب آپ مدینہ تشریف لائے تو آپ نے دیکھا کہ یہاں یہودی لوگ بھی اس روزے کا اہتمام کرتے ہیں، تو آپ نے پوچھا کہ آخر تم لوگ اس مہینے میں اس 10ویں تاریخ کو روزہ کیوں رکھتے ہو؟ تو کہا کہ ھذا یوم صالح نجی اللہ بنی اسرائیل، کہ یہ وہ اچھا دن ہے
या बाद रवायतों में आया यौमुन अजीमुन, ये वो अजमत वाला दिन है कि जिसमें अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को फिरौन के जुल्म से नजात दी थी और फिरौनियों को अल्लाह ताला ने गर्क कर दिया था। तो हजरत मूसा अलैहि सलाम ने शुक्राने के तौर पे अल्लाह ताला के लिए रोजा रखा था, तो हम उसी हिसाब से रोजा रखते हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नहनु अहक्कु बिमूसा मिनकुम, कि हम तुमसे ज्यादा मूसा अलैहि सलाम के हकदार हैं, हम भी रोजा रखेंगे। और आपने खुद भी रोजा रखा और अपनी उम्मत को भी हुक्म दिया, बल्कि बाद रवायात में आया है कि अल्लाह के नबी ने मुनादी कराई कि जिसने आज दसवीं का रोजा रखा रख दिया ठीक है, नहीं रखा तो बाकी दिन खाना पानी तर्क कर दे। और सहाबा ने उसका इतना एहतमाम किया कि वो कहते हैं कि हम अपने बच्चों को भी रोजा रखवाते थे और उनके लिए ऊन का या रुई का खिलौना बना देते थे कि जब वो भूख से या प्यास से परेशान होकर रोते थे तो बहलाने के लिए उनको खिलौना थमा दिया करते थे ताकि वो रोजा पूरा कर ले। इस कदर एहतमाम सहाबा में इसका था। लेकिन जब रमजान के रोजे फर्ज हो गए तो आपने इसको कहा कि अब जो चाहे ये रोजा रखे और सवाब कमाए और जो नहीं चाहता है उसके लिए रुख्सत है। गुजा ये अब रोजा मुस्तहब हो गया और पहले वाजिब के दर्जे में था। इसमें बात यह भी है कि यहूदी लोग इस दिन को ईद के तौर पे मनाया करते थे और उनकी औरतें जेवरात वगैरह पहनती थी। खैबर के यहूदी भी इसका इस्तेमाल करते थे। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत में है कि सहाबा ने अर्ज किया इसलिए कि सहाबा को ये बात अच्छी तरह अजबर हो गई थी। आपने इतनी बार उन्हें समझाया था कि इबादात में, अखलाक में, तहजीब में हमारा तरीका बिल्कुल अलग है सारे अदियान और सारे मजाहिब से, और आपने नाम लेकर यहूद नसारा की मुखालफत का हुक्म दिया था। बहुत सारे मसाइल में मजूसियों की मुखालफत का हुक्म दिया था, मुशरिकों की मुखालफत का हुक्म दिया था और उम्मत में ये बात राशिफ हो गई थी कि उम्मत अपने अकीदे में, अपने अमल में, अपने अखलाक में, अपनी तहजीब में बहुत हसास है और बहुत ही सबसे अलग थलग है और उन्हीं अहकाम पे अमल करती है जो उसको अल्लाह की तरफ से मिले हैं, रसूल की तरफ से मिले हैं। बहुत सारे मसाइल में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदियों की और दीगर लोगों की मुखालफत का हुक्म दिया, नमाज के सिलसिले में, हज के सिलसिले में, रोजे के सिलसिले में साफ अहकाम बताए, यहूदी ऐसा करते तुम ऐसा मत करो और मुशरिक ऐसा करते तुम ऐसा मत करो, मजूसी ऐसा करते तुम ऐसा मत करो। तो सहाबा ने जब इस हकीकत को अच्छी तरह समझ लिया तो लोगों ने कहा कि अल्लाह के नबी ये तो वो दिन है दसवीं का कि जिसमें यहूदी लोग जिस दिन की ताजीम करते हैं, बड़ा जानते हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया इंशाअल्लाह आइंदा साल जब आएगा तो हम नौवीं का भी रोजा रखेंगे। इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं फिर आपकी जिंदगी में अगला मुहर्रम नहीं आया, उससे पहले ही आपकी वफात हो गई। फरमाया था कि इन बकी तो इला काबिल यदा इन इश तो इला काबिल नत्ता से, अगर मैं जिंदा रहा आने वाले साल में तो नौवीं का भी रोजा रखू। गया यहूदियों की मुखालफत में एक तो ईद मनाते थे तो आपने रोजा रखने का हुक्म दिया और चूंकि वो भी उसकी तादीम करते थे तो आपने नौवीं का रोजा भी साथ में लगा दिया कि नौवीं का रोजा भी उम्मत मोहम्मदिया रखे। तो नौवीं का रोजा रखना भी मशरू हो गया। खास फजीलत दसवीं तारीख के रोजे की है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया सौम यौम आशूरा अहतसिबु अलल्लाहि अन युकफ्फिर सनतल लज़ी क़ब्लहु। मुस्लिम की रिवायत है कि मुझे अल्लाह से उम्मीद है कि आशूरा का रोजा पिछले साल के गुनाह को मिटा देता है। इस बात की ध्यान रहे कि जिन हदीसों में भी आया है
कि फला अमाल करने से गुनाह झड़ जाते हैं, गुनाह मिट जाते हैं, एक साल का गुनाह माफ हो जाता है, दो साल के गुनाह माफ हो जाते हैं, या आदमी ऐसे हो जाता है जैसे आज ही उसकी माँ ने पैदा किया हो, तो इन सब में मुराद सगीरा गुनाह है, छोटे छोटे गुनाह और अल्लाह के हुकूक से मुताल्लिक गुनाह। किसी ने अगर बंदों का हक मार लिया है, अपनी बहन का हिस्सा नहीं दिया, अपने भाई का हक मार लिया, अपने पड़ोसी की जमीन गसब कर ली, तो इससे ये गुनाह, ये बड़े बड़े गुनाह माफ नहीं होते, और भी कबीरा गुनाह माफ नहीं होते। कबीरा गुनाह के लिए तौबा करना लाजिम है और दूसरों के हुकूक के लिए लाजिम यह है कि उनको राजी किया जाए, उनका हक वापस कर दिया जाए, वरना बहुत ही आसान हो जाए कि आदमी हज पे चला जाए, किसी को भी लूटे, खाए, मारे, गला दबाए और हज करने चला जाए तो सब गुनाह माफ हो जाए, उमरा करके जाए सब गुनाह माफ करा के चला आए, नमाज पढ़े सब गुनाह माफ हो जाए, तो ऐसा नहीं है। ये तसव्वुर ज़हन में रखना चाहिए, जो हुकूक है उनकी अदायगी लाजिम है। लेकिन साथ ही ये बात भी ज़हन में रहे, इसको हल्का भी नहीं जानना चाहिए, इसलिए कि हमारे पास छोटे गुनाह इतने ज्यादा हैं कि अगर वो सब जमा हो जाए तो पहाड़ के बराबर हो जाए, और वो पहाड़ जो हमारे ऊपर गिरेगा तो हम तबाह बर्बाद हो सकते हैं। इसलिए इसको मामूली नहीं समझना चाहिए, इसकी कदर करना चाहिए और इसकी अहमियत को महसूस करना चाहिए। इसीलिए सहाबे किराम बड़ी तेजी के साथ नेक आमाल की तरफ भागते थे और सारे नेक आमाल की पाबंदी की कोशिश करते थे, जितनी उनको अल्लाह ने ताकत दी वो पूरी ताकत के साथ नेक आमाल के लिए कोशा हूं। मेरे भाई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को हर खैर की बात बताई और हर शर से आपने डराया है, और उम्मत में जो फितने, जो आफतें, जो मुश्किलात पैदा होने वाली थी, बहुत खुल के उनके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को खबरदार किया। ये दुनिया दारुल इम्तिहान है, आजमाइश की जगह है, और इंसान की तबाही का सबसे बड़ा जरिया जो शैतान के पास है वो इंसान को शिर्क से जोड़ देगा, और शिर्क बिदातों के दरवाजे से अंदर आता है। बिदातों का दरवाजा खोल के शैतान लोगों को शिर्क तक ले जाता है, और उसके अलावा भी फितने बहुत सारे हैं, आपस के झगड़े, नाइतफाकी, इख्तलाफात, और इख्तलाफात के नित नए रंग, ये सारी चीजें उम्मत के लिए बड़े फितने का बाइस। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन ईशा के वक्त मस्जिद में तशरीफ लाए तो देखा सहाबा की जमात बैठी हुई। आपने कहा कि माँ जिन तुम हाफ हो ना, मस्जिद की नमाज पढ़ के तुम लोग यही बैठे हो? कहा हाँ अल्लाह के नबी, हम तो यही बैठे, कहा ईशा पढ़ के जाएंगे। साहब कराम का वक्त इससे कहानियों में, रात भर सब बेदारी, गपशप में, फजूल कामों में, लहो लईब और तमाशे के कामों में सर्फ नहीं होता था, जिक्र अस्कार करने वाले, तिलावत कुरान करने वाले, अल्लाह से लव लगाने वाले और अल्लाह के दीन की खिदमत करने वाले लोग थे। उनका हिर्स, उनकी ख्वाहिशें सब आखिरत के इर्द गिर्द घूमती थी, अल्लाह की मोहब्बत के इर्द गिर्द घूमती थी, रसूल के इत्तबा के इर्द घूमती थी, उसूल इल्म के शायर थे और वो बातें मालूम करने से हरीस थे जो उनके नजात का बाइस बन जाए, जो उनकी कामयाबी का, दुनिया और आखिरत की कामयाबी का बाइस बन जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, बहुत अच्छा किया तुमने यहाँ बैठे हुए हो और अल्लाह की याद में लगे हुए हो। एक बात आपने बताई, उन्हें आसमान की तरफ देखा और फरमाया कि अन्नुजूम अमनतुन लिस्समा, फैजा ज़हबत अन्नुजूम अतस्समा अमा तुआज वाना अमनतुन लिअस्हाबी, कि
फरमाया कि मैं आसमान में जो सितारे हैं वो आसमान के लिए बाइस अमन है। जब ये सितारे ढल जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, तो आसमान पे वो हालात आएंगे, या मात पड़ जाएंगे सितारे तो आसमान पे वो हालात आएंगे जिनके बारे में बताया गया है, जिनके बारे में वादा किया गया है, वो ये है कि आसमान खत्म हो जाएगा। और फरमाया कि आना अमन तुम ले असाबी, तो मैं अपने सहाबा के लिए बाइस अमन हूं। पैदा दहब तो अता असाबी मायू आजून, जब मैं चला जाऊंगा तो मेरे सहाबा पर वो हालात आएंगे जिनके बारे में उन्हें बताया गया है, खबर दी गई है। वह असाबी अमन तुम ने उम्मती, पैदा दहबा असाबी अता उम्मती मायू आजून, और मेरे सहाबा मेरी उम्मत के लिए बाइस अमन है। जब ये सहाबा चले जाएंगे तो मेरी उम्मत पर वो हालात आएंगे जिनके बारे में खबर दी गई है। वो आसमान के बारे में भी खबर मौजूद है, सहाबा के बारे में भी खबर मौजूद है, और उम्मत के बारे में भी खबर मौजूद है। और इन सब में मुश्किल हालात कब पैदा होंगे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात बता दी है। नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मौजूद थे तो सहाबा फितनों से, लड़ाइयों से, और आपस की कदर ताल्लुकी से महफूज थे, और दीन उनका मजबूत था, और सारे एकजुट होकर, मुत्तहिद होकर दीन की खिदमत में लगे हुए थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ, फितने शुरू हो गए, इम्तिहान शुरू हो गया। सबसे पहली बहस तो यही शुरू हो गई कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा है या उनकी वफात हो गई है। फिर मरहला ये आया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्ल कैसे दिया जाए, कपड़ा उतार के दिया जाए कि कपड़े के ऊपर से दिया जाए। ये मसला पैदा हुआ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दफन कहाँ किया जाए। और ये सब मसाइल जब कुरान और सुन्नत से हल हो गए, सहाबी के पास कुरान की आयतें थी, हदीसें थी, फटाफट उन्होंने सुनाया, सारे सारे सहाबा ने सरे तस्लीम खत्म कर दिया, अल्लाह ने रहनुमाई फरमाई, और ये मरहला का उसमें खूबी अंजाम को पहुंच गया। फिर ये खिलाफ पैदा हो गया, खलीफा कौन बनेगा, इसका मसला भी चुटकियों में हल हो गया, कोई तलवार नहीं उठी, झगड़े नहीं खड़े हुए, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खलीफा बना दिए गए। और फिर उसके बाद मसला ये पैदा हुआ कि कुछ लोग ज़कात का इनकार कर रहे हैं, सहाबा एक आराम हो गए, आपस में पहले बहसें हुई, मुनाक़शे जरूर हुए, लेकिन इख्तिलाफ सरवारों तक नहीं पहुंचा, बाईकाट तक नहीं पहुंचा कि ये तो उनका फतवा है मैं नहीं मानूंगा, ये उनका फतवा नहीं मानूंगा। सारे सहाबा इस बात में मुत्तफिक हो गए कि जो ज़कात नहीं देगा तलवार के जोर पे उसे ज़कात दी जाएगी, और ज़कात वसूल की गई। हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने वसूल किया, और जिन्होंने इनकार किया उनकी पिटाई हुई, तलवारों से जंग की गई, और फिर बहुत से लोग मुर्तद हो गए, कहा इनके बारे में कहा इनसे भी जंग की जाएगी। और कुछ लोगों ने नबूवत का दावा किया, उनका भी खात्मा सहाबा की तलवारों ने कर दिया, और चंद सालों के अंदर सारे फितने अपनी मौत आप मर गए। अल्लाह के नबी के बाद बेशक सहाबा में फितने खड़े हुए, लेकिन सहाबा की कुव्वत ईमानी, सहाबा का इल्म, सहाबा का तक्वा, और ईमानी कुव्वत मोहब्बत की बुनियादें इतनी पुख्ता थी कि ऐसा नहीं हुआ कि सहाबा के रहते हुए शिर्क गालिब आ गया हो, बिदअतें गालिब आ गई हो, और फितनों ने अपना रंग ऐसा जमाया हुआ हो कि जमात तितर बितर हो गई हो, जिहाद का निजाम खत्म हो गया हो, खिलाफत इस्लामिया का निजाम खत्म हो गया हो, ऐसी नौबत नहीं आई। अल्लाह का फर्ज है कि इख्तिलाफात हुए जरूर, लेकिन सहाबा ने बहुत जल्द काबू पा लिया, और फिर जो फुतूहात का सिलसिला शुरू हुआ है तो उन्हें पीछे मुड़ के नहीं देखा, ईरान की ताकत को फना के घाट उतार दिया, और रूम की ताकत के परखचे उड़ा दिए, और हिंदुस्तान तक घुसे चले आए मुसलमानों के काफिले, और जोर ये बना रहा सारी दुनिया के बातिल परस उनका नाम सुन के कांपते थे, कुफ्र के ऐवानों में जलजले बरपा थे, और शाहों के ताज उनकी छोकरों में रौंदे जाते थे, इस्लाम का झंडा शौकत के साथ लहरा रहा था। यादा इस्लाम ने देखा
कि मुसलमानों का पावर हाउस क्या है, मुसलमानों को एनर्जी कहां से मिलती है। ये इत्तेहाद और इत्तेफाक, ये इख्तलाफात इतनी जल्दी कैसे नाबूद हो जाते हैं, कैसे मुत्तहिद हो जाते हैं। स्टडी जरूरी, लंबे तजर्बात रखने वाले लोग थे, ताकि तलवार से मुकाबला करना, जंगी कुव्वत से मुकाबला करना इस कौम के साथ मुमकिन नहीं है। इसमें मुनाफिकत की राह चलनी पड़ेगी। इनका पावर हाउस इनका अकीदा है, इनका कुरान है, इनके नबी की सुन्नतें हैं जो इनको मुत्तहिद रखती हैं, जो इनको गुमराही से बचाती हैं। इसी अकीदे पे सब खून मारना होगा, इसी अकीदे से उनको दूर करना होगा। तो कुछ लोगों ने इस्लाम का चोला बदल दिया, अपने कुफ्र को इस्लाम के लिबादे में छुपाया, बज़ाहिर मुसलमान हो गए और सियासी और मजहबी दोनों एतबार से मुसलमानों के अंदर मसाइल पैदा करने के लिए नित नए तरीके अख्तियार किए। पहली बात तो ये कही गई कि असल खिलाफत के हकदार और नबी की विरासत के हकदार उनके आगे बैत में से हजरत अली हैं, और अली को अल्लाह के नबी ने वसी बनाया, वसीयत किया है, और उनकी फजीलत में जमीन और आसमान के खुदावे मिलाए गए, और उनको तकद्दस के उस मुकाम पर पहुंचाया गया कि बाद लोगों ने अली को इलाह बना दिया, माबूद बना दिया, अल्लाह के दर्जे में रखा। और जिन्होंने अल्लाह के दर्जे में नहीं रखा, उन्होंने कहा कि खिलाफत उन्हीं का हक है और बाकी सब गासिम है, सारे सहाबा जालिम है, नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। ये अकीदे की राह से खलल पैदा करने की कोशिश की गई। जाहिर सी बात है, सहाबा में उनकी दाद नहीं कर सकती थी, और वो ताबईन जो सहाबा के शागिर्द थे उनमें भी दाद नहीं कर सकती थी। बहुत से नए नए मुसलमान हो रहे थे, उन नए मुसलमानों को जो यहूदी थे वो जानते थे कि उनके यहां बादलों को मुकद्दस माना जाता है। क्रिश्चनों में भी ऐसे ही बात थी, और मुशरिकीन तो बुजुर्गों के तकद्दस पे चलते ही थे। जब नए नए मुसलमान हुए तो ये बात बहुत जल्दी उनके समझ में आ गई कि हाँ, एक तबका मुकद्दस होता है जिसका नबी से ताल्लुक हो, और जिसका ऐसी मौजद घराने से ताल्लुक हो, तो उसके तकद्दस में कोई शुभा नहीं है। तो तकद्दस का ये अकीदा उन नौ मुस्लिमों के अंदर अपनी जड़ें मजबूत करने लगा, और दूसरी तरफ सरपसंदों ने फितना उठाया कि उस्मान गनी, ये बादशाह देखो सही नहीं है, देखो फलाह को इतना पैसा दे दिया उन्होंने, फलाह को गवर्नर बना दिया, ये उनके खानदान का है इसलिए बना दिया, इसलिए उसको पैसा दे दिया, माल दे दिया कि वो उनका रिश्तेदार है। ऐसे धीरे धीरे कितने खड़े किए, हजरत उस्मान ऐसा कर रहे हैं, हजरत उस्मान ऐसा कर रहे हैं। फिर बात सबका धीरे धीरे जमा हो गया, और जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ही फरमाया था, हजरत अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि एक दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जबल उहद पे चढ़े तो हद हिल गया। हजरत अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह तआला की रिवायत है, बयान करते हैं कि मैं समझता हूं कि अल्लाह के नबी ने अपने पांव से उस पर मारा और कहा कि उस्कुन उहद अलैक नबीयुन व सिद्दीकुन व शहीदान, कि तेरे ऊपर एक नबी है, एक सिद्दीक है और दो शहीद है, और आपके साथ अबू बकर सिद्दीक, उमर फारूक और उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे। ये मामला अल्लाह के यहां पहले से तय हो चुका था, और बहुत सारी हदीसें ये बताती हैं ये हालात पेश आने वाले थे। अल्लाह को कुर्बानियां पसंद है, अल्लाह को सबर पसंद है, अल्लाह तआला ने कुर्बानियां ली, कुर्बानियां देने वालों ने कुर्बानियां दी, अपने खून का नजराना अपने रब्बुल आलमीन की बारगाह में पेश करके शुरू हो गए। लेकिन फितना करने वाले फंस गए, शैतानी चालों से मखर करने वाले अल्लाह ताला के इताब का शिकार हो गए। उन्होंने फितने पैदा किए, मदीने में आके हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को शहीद कर दिया गया। आप रोते थे, आप कुरान पढ़ रहे थे,
आप साबिर और साकिब थे, अगर इशारे कर देते तो तलवारें चल जाती, लेकिन उन्होंने सब्र का रास्ता इख्तियार किया। एक लंबी दास्तान है जिसको मुख्तसर खुतबे में बयान नहीं किया जा सकता, लेकिन उसके बाद से बल्कि उससे पहले ही मजूसियों ने साजिश की। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु को ऐन नमाज के वक्त शहीद कर दिया। मारा खंजर अबू लुलुआ फिरोज अबू लुलुआ ने, जिसको आज ईरान में मुकद्दस समझा जाता है और अंबिया और बुजुर्गों का दर्जा दिया जाता है, और हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु उसके बाद मारे गए 18 दिन हिज्जा को, तो उसको ईद उम्मे गदीर मनाया जाता है और कहते हैं कि ईद उल अजहा से ज्यादा मुकद्दस है ये ईद। राफिदियों के यहाँ ये ईद मनाई जाती है जिस दिन हजरत उस्मान को शहीद किया गया था, ये उस दिन का जश्न है जो ईद उम्मे गदीर के नाम पे मनाया जाता है। और अल्हम्दुलिल्लाह उम्मत मुत्तहिद थी, लेकिन उम्मत में ये फसाद अकीदे के बिगाड़ और सियासी रेशा दवानियों से पैदा किया गया, जिसके नतीजे में हजरत उस्मान भी शहीद हुए और हजरत अली भी शहीद कर दिए। फजर की नमाज के लिए जा रहे थे कि एक मुहर्रम को एक खारजी ने अपनी दीनदारी और अल्लाह के लिए हजरत अली को कत्ल किया। वो कहता था कि हमने अल्लाह के लिए कत्ल किया, हजरत अली मुर्तद हो चुके हैं, इस्लाम से फिर गए हैं, और सारे सहाबा इस्लाम से फिर गए हैं। अब उसके बरक्स एक गिरोह ऐसा पैदा हुआ जो हजरत अली का अंधा हामी था, उधर एक गिरोह ऐसा था जो हजरत अली और सारे सहाबा का मुखालिफ था, जो खवारिज कहते थे, और सहाबा से उनसे जंगे हुई, खुद हजरत अली ने जंग की, बहुत सारे लोग कहे तेज किए गए, लेकिन कातिलाने उस्मान हजरत अली के सफों में घुस गए। और फिर उसके बाद हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु और अमीर माविया रजी अल्लाह तआला अन्हु की जंग हुई, अल्हम्दुलिल्लाह सुलह हो गई। बाद में दोनों की हुकूमतें अपनी अपनी जगह पे काम करती रही, और नबी कायनात अलैहिस्सलाम ने फरमाया था हजरत हसन के बारे में कि इन्ना इब्नी हाजा सैयद, मेरा बेटा सरदार है, अल्लाह ताला दो मुसलमानों के बड़े गिरोहों में इसके जरिया सुलह कराएगा। हजरत हसन के जरिया सुलह हो गई, और उन्होंने अमीर माविया रजी अल्लाह तआला अन्हु के हक में खिलाफत से तनाजुल फरमाया, और अमीर माविया रजी अल्लाह तआला अन्हु मुत्तफका खलीफा हो गए आलम इस्लाम के। और ये इस्लाम की शौकत का सबसे बड़ा जमाना था कि पूरे आलम इस्लाम में फुतूहात का एक लंबा सिलसिला कायम हो गया, अमनो अमान सारे ममलकत इस्लामिया में फैल गया, और अमीर माविया रहमतुल्लाह अलैह की हुकूमत इंतहाई मजबूत हुई। और एक बात ये भी समझ कि हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ जो फौज थी, जो उनके साथी थे, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने मिंबर कूफा पे खड़े होकर कहा था या अशबाहर रिजाल वला रिजाल उकूद अल अतफाल حلوم الاطفال وقود ربات الحجاج سعیمتکم و مللتکم سعیمتونی و مللتمونی، اے مردوں کی طرح نظر آنے والے نامردوں، اے بچوں کی عقل رکھنے والوں اور عورتوں کی سوجھ بوجھ رکھنے والوں، اللہ کی قسم میں تمہاری صحبت سے مایوس ہو چکا ہوں اور تم بھی میری صحبت سے مایوس ہو چکے ہو۔ میری تمنا ہے کہ کاش मैंने तुम्हें देखा नहीं होता। आज तुम्हारी वजह से लोग कहते हैं कि अली इब्न अबी तालिब को शऊर नहीं है, हुकूमत करने का सलीका नहीं है। आखिर जिसकी बात मानी न जाए उसका वो क्या कर सकता है? तुम मेरी बात नहीं मानते, कलम कलम पे नाफरमानी करते हो। यह खुद हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का बयान था जो शिया सुन्नी तमाम किताबों में मौजूद है, और उसके बरक्स अमीर माविया रजी अल्लाह तआला अन्हु की फौज का आलम यह था कि इतनी मुनज्जम वेल डिसिप्लिन, और अपनी जाने हथेलियों पे लेके अमीर माविया के इशारे से कुर्बान करने के लिए हर वक्त तैयार है। और इसी शामी फौज ने
बाद में इस्लामी शौकत के झंडे सारी दुनिया में गाए, और इसीलिए दुश्मनान इस्लाम को यह फौज और अमीर माविया पसंद नहीं थे। जब तक इस्लाम की शौकत का जमाना था ये डले रहे, लेकिन जब 34वीं सदी हिजरी में मुइज़्ज़ुद्दौला राशिदी की हुकूमत कायम हुई तो 351 में सबसे पहला काम इसने ये किया, जब सुन्नियों को दबाने में ये कामयाब हो गए और खिलाफत अब्बासिया बेदस्तूपा हो गई और इस राशिदी को गलबा इख्तदार मिला, तो इसने सबसे पहले जामे मस्जिद बगदाद में ये लिख के लटका लिया कि लअनल्लाहु मुआविया इब्ना अबी सुफयान والذي غصب فاطمة فزكا والذي منع الحسن أن يدفن مع جدي والذي أخرج والذي نفع أبا جل والذي أخرج العباس من السوء الله کی لعنت ہو معاویہ بن ابی سفیان سب سے پہلا ٹارگٹ معاویہ بن سفیان ابو سفیان اس کے بعد کہا کہ اس پر جس نے فاطمہ سے فدت کو غصب کیا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جس نے حسن کو اپنے دادا کے بعد دفن نہیں کرنے دیا جس نے ابو ذر کو جلا وطن کیا اور جس نے عباس کو شورہ میں سے نکال دیا حضرت عمر بھی آ گئے حضرت عثمان بھی آ گئے سب کے اوپر لعنت ہو گئی خلیفہ عباسی کچھ نہیں کر سکتا اسی سنی مسلمان اس کو پھاڑ کے پھینک دیا تو مہذبی وزیر نے اس کو مشورہ دیا کہ آپ خالی نام یہاں معاویہ بن ابی سفیان لکھ کے باقی لکھ دیجئے کہ آل بیت کے ظلم کرنے والوں پر اللہ کی لعنت۔ یہ منافقت کا رویہ شروع ہوا اور صحابہ پہ تبرع بازی اور لان تان کا عمل شروع ہوا۔ اللہ کے نبی نے صاف کہا تھا کہ لا تسبوا اصحابی هو الذی نفسی بیده لو ان بقا احدکم مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدی ولا نصیبه۔ یہ خبردار میرے صحابہ کو گالیاں مت دینا، اس ذات کی قسم کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اگر تم احد کے پہاڑ کے برابر سونا خرچ کرو تو میرے صحابہ کے 1.5 اور 2.5 کلو گلے کے مقابلے میں تم نہیں پہنچ سکتے ہو۔ تمہارا احد پہاڑ کے برابر کا سونا، جن کی قربانیوں کا اعتراف رب العالمین نے قرآن میں کیا اور انہیں رضی اللہ عنہم و رضوا عنہم کا سرٹیفکیٹ دیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کے بارے میں شہادت دی کہ جن لوگوں نے سلح حدیبیہ جن نے انہیں بیت الرضوان کیا تو اس میں سے کوئی آدمی جہنم میں نہیں جائے گا۔ اس سارے صحابہ کو اگر ایران گالیاں دی جائیں لگی، تبرع کیا جائے لگا، لعنت بھیجے جائیں لگی، اور 351 ہی میں اس نے حکم دیا تھا کہ عید ہمیں غدیر منائی جائے، عید غدیر، اور 352 میں معز الدولہ احمد ابن بوائے نے زیروی نے جو رافضی تھا اس نے اعلان کیا کہ ساری عورتیں اپنے گھروں سے بال بکھیرے ہوئے چہرے پہ چہرہ سیاہ کیے ہوئے سینہ پیٹتے ہوئے باہر نکلیں اور حضرت حسین کا ماتم کیا جائے۔ حالانکہ حضرت حسین شہید ضرور ہوئے لیکن انہوں نے کبھی بھی اعلان نہیں کیا کہ میں یزید کے خلاف جنگ کرنے جا رہا ہوں، یا یزید لعنتی ہے، یا یزید ظالم و غاصب ہے، ایسا اعلان حضرت حسین نے کبھی نہیں کیا۔ وہ ایک غلط فہمی کے نتیجے میں شہید کر دیے گئے۔ کچھ ظالموں نے بے شک آپ کو شہید کیا، بہت لمبی باتیں ہیں، لیکن میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت سارے صحابہ نے خود ان کے بھائی محمد ابن حنفیہ نے سمجھایا تھا کہ آپ وہاں مت جائیے، لیکن انہوں نے کہا تھا میں ایک خاص مقصد سے جا رہا ہوں، اس کو میں جانتا ہوں، آپ نے اس مقصد تو ظاہر نہیں کیا، لیکن بعد میں آپ نے کہا کہ جب میں لوٹ جاؤں گا، جب یہ خبر ملی کہ مسلم ابن عقیل مارے گئے تو کہا میں واپس جاؤں گا، لیکن ان کے گھر والوں نے کہا کہ نہیں، اب یا تو ہم بھی اپنی جان دیں گے یا جو ہے ان کا انتقام لیں گے، یاد چلے گئے۔ لیکن وہاں جانے کے بعد جب عبید اللہ ابن زیاد کے سپہ سالار عمر ابن سعد سامنے آئے تو انہوں نے کہا کہ میری 3 باتیں ہیں، ایک بات مان لو، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں جہاں سے آیا ہوں وہاں لوٹ جانے دو، دوسری بات یہ ہے کہ کسی سرحد پہ جانے دو جہاں میں جا کے جہاد کروں، یا
एक बात ये मान लो कि मुझे यजीद के पास जाने दो, मैं उसके हाथ में अपना हाथ रख दू। ये तीनों बातें इस बात की दलील है कि हजरत हुसैन लड़ना नहीं चाहते, लेकिन कूफा के बागी और गद्दार जिन्होंने हजरत हुसैन को बुलाया था वो जानते थे कि अगर यजीद के पास हजरत हुसैन चले गए तो हमारी खैर नहीं है। उन्होंने अचानक हालात का रुख मोड़ दिया, उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद को मशवरा दिया कि नहीं पहले ये कहो कि तुम्हारे हाथ पे बैत करे, फिर उसके बाद हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने ये बात दोबारा नहीं की। आगे चल के नतीजा उनकी शहादत पर मुंतज हुआ और बात वहां खत्म हुई, लेकिन उसके बाद भी उनके घर वालों ने न तो यजीद को कातिल कहा, न यजीद पे लानत की, न दूसरे सहाबा ने, और लानत करना दीन नहीं है, बल्कि एक आज कुछ लोगों ने आके मोहम्मद इब्ने हनफिया को वरगराया, या हमारा साथ दीजिए यजीद के खिलाफ, यजीद ऐसा है वैसा है, शराब पीता है। कहा कि तुम जो कहते हो मा राय तुम इन हो सैयद मिम्मा दखल तुम इन्नी हजर तुम पाकम तो इन लोग फवजत तू मुआजिबन अलसलात मुतहर्रियन लिलखैर सायरन अलिलफिक्ह मुलाजिमन लिलसुन्ना, कि तुम जो बातें कह रहे हो उनमें से एक भी बात सही है। मैं तो खुद यजीद के यहाँ गया और यहाँ कई दिन रुका रहा, मैंने देखा नमाज का पाबंद है, खैर का तलाशी है, खैर की जस्तजू रखने वाला है, और फिका के बारे में सवाल करता है, सुन्नत का पाबंद है। मैंने यजीद को ऐसा बनाया और तुम ऐसा कह रहे हो। ये खुद हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला के भाई की शहादत है जिसको तमाम मुअल्लिकीन ने जिक्र किया। लेकिन फितना पैदा करने वालों को मुसलमानों में फितना पैदा करना, आज देख लीजिए ये फितना इतना राइज हो गया कि जो लोग सुन्नी मुसलमान हैं वो भी तालियां बनाते हैं इमाम इमाम हुसैन कहते, आप बताओ इमाम अबू बकर कोई नहीं कहता, इमाम उमर कोई नहीं कहता, इमाम उस्मान कोई नहीं कहता, इमाम अली कोई नहीं कहता, इमाम हुसैन क्यों? ये शियों की चलाई हुई बातें हैं। सबको तो हजरत रजी अल्लाह अन्हो, लेकिन इमाम हुसैन और उनके नाम पे फकीर बनना, उनके नाम पे तालियां बनाना, उनकी कब्र का मजार बुलाना और हर साल मातम करना और उनके धागे पहनना, छल्ले पहनना, कड़े पहनना, और जाने क्या क्या बातें हैं, पूरी उम्मत को शिर्क में गर्क कर दिया गया इन बुजुर्गो के नाम पे जिनसे वो बेदार थे, जिनसे उन्होंने अपनी बरात का इजहार किया था। और ये सब सिलसिला मैंने बताया कि चौथी सदी हिजरी में इसका जोर हुआ, जब अहले सुन्नत कमजोर हो गए और उनकी फौजी ताकत मार बढ़ गई, तो शियों को ताकत मिली, अजमियों के जरिए जो मुसलमान मजूसी से जो मुनाफिकाना मुसलमान हुए थे उनके जरिए ये बिदातें आलम इस्लाम में दाखिल हुई। दो सन 353 में इस बादशाह ने मुइज़ुद्दौला ने हुक्म दिया कि सब औरतें सीना पीटते हुए बाहर निकले, मर्द मातम करें, 10 दिन तक बाजार बंद रहेंगे। 252 ये हुक्म शियों के लिए था, लेकिन 253 में सबको हुक्म दिया कि सुन्नी भी निकले, तो शिया सुन्नी बहुत बड़ा फसाद हो गया बगदाद में। और यही सिलसिला हिंदुस्तान आया, यही सिलसिला सारी दुनिया में फैला। आज कबर परस्ती, बुजुर्ग परस्ती, मजार परस्ती, ये जितनी है सब राफिजियों की देन है। राफिजियों और सूफियों के जरिया मुसलमानों में आई और मुसलमानों की सिराते मुंतशिर हो गए। आज उम्मत का सबसे बड़ा मसला शिर्क है, बिदाते हैं, यहाँ तक कि जितने भी हुक्मरान हैं हर कदम उनका शिर्क से भरा हुआ है। आलम इस्लाम में जब भी उनका कोई ईद आती है, कोई दिन आता है, तो उसकी फिदा मजारों से होती है, चादरों से होती है, कब्रों को धोने से होती है, फूल चढ़ाने से होती है, जिसके खात्मे के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह ने दुनिया में तशरीफ लाए, आपने तलवारें चलाई और लड़ाइयां लड़ी। आज उम्मत वही शैतानी काम उसी रसूल की मोहब्बत के नाम पे और ये अल्लाह की मोहब्बत के नाम पे कर रही है। आखिर ये उम्मत
किस तरह से अल्लाह के गजब से, अल्लाह की लानत से निकल सकती है, जबकि अल्लाह के नबी ने फरमाया था कि अल्लाह की लानत हो यहूद व नसारा पर जिन्होंने अपने अंबिया की कब्रों को सज्दागाह बना लिया। मेरे भाइयों, सोच के ना सुन ले, बात वक्त बहुत ज्यादा हो गया है, सिर्फ इतनी गुजारिश करनी है कि जो अपने आप को अहले हदीस कह रहे हैं, हर जमाने से उनकी जिम्मेदारी आज बढ़ चुकी है इस उम्मत की कयादत का और उसको सही रहनुमाई फराहम करने का। अगर कोई काम कर सकता है तो किताब और सुन्नत पे मानने वाले कर सकते हैं, लेकिन अगर ये अपने पेट के लिए, अपनी ख्वाहिशात के लिए जीने लगे और अल्लाह के लिए जीना तर्क कर दिया तो आखिर इस उम्मत का बेड़ा कैसे पार होगा, कौन आगे बढ़ेगा? इसलिए ए किताब और सुन्नत के मानने वालों, अपनी जिम्मेदारियों का एहसास करो और उसकी अजमत का एहसास करो कि जो जो अकीदा और जो मनहज अल्लाह ने तुम्हें दिया है वो उस अमानत से पूरी उम्मत की और उम्मत तक पहुंचाना और उसकी तरफ बुलाना, ये वक्त का सबसे अहम फरीदा है। अल्लाह ताला हमको दीन की समझ अता फरमाए, जब तक हम दुनिया में जिए ईमान पे, तकवा पे, अल्लाह के रसूल की मोहब्बत पर जिए। ऐ अल्लाह हमारे हमारे दरमियान से शिर्क का खात्मा फरमा दे, तौहीद खालिस और इत्तिबाए किताब और सुन्नत की राह पर चलने की तौफीक अता फरमा, और ऐ अल्लाह दुनिया के सारे मजलूम मुसलमानों की मदद फरमा, जो हमारे मुल्क में मजलूम है और जो बाहर मजलूम है सारी दुनिया में, ऐ अल्लाह की मदद फरमा, ऐ अल्लाह उनको इत्तिबाए किताब और सुन्नत के जरिया सही रास्ते पर आने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह हमारे मुल्क में अमन अमान कायम कर, ऐ अल्लाह हम सब लोगों को इत्तिबाए किताब और सुन्नत की तौफीक अता फरमा। अकुल क़ौली हाज़ा वअस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्लि ज़म्ब, सल्लल्लाहु तआला अला नबिय्यिना मुहम्मद।